फ्रेंड्स, मेरा नाम मानसी है। मैं ओरिफ्लेम सीनियर मैनेजर। आज अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ ओरिफ्लेम की फेशियल किट, जिसमें आप देख सकते हैं मिल्क है, हनी है एंड टर्मरिक। देखा जाए तो ये सारी चीज़ें हम रूटीन लाइफ में यूज़ करते हैं एंड इसके बेनिफिट तो हम सभी को पता ही है। आइए आज मैं आपको दिखाती हूँ इस फेशियल किट को क्यों यूज़ करना चाहिए और किस प्रकार यूज़ करते हैं। डेली स्किन केयर रूटीन के बाद भी हमें एक्स्ट्रा स्किन केयर करनी पड़ती है बिकॉज ऑफ एनवायरनमेंट एंड हेक्टिक लाइफस्टाइल, जिसमें हम पार्लर में जाके फेशियल नहीं कर पाते हैं। बट यही आप इस फेशियल किट की मदद से घर बैठे फेशियल कर सकते हैं एंड जिस वजह से आपका टाइम एंड मनी दोनों सेव हो जाते हैं। चलो देखते हैं इस फेशियल किट को कैसे यूज़ करते हैं। इसमें दिया गया है क्लेंजर, स्क्रब, फेशियल क्रीम एंड मास्क। अब मैं क्लेंजर लगा रही हूँ, बट कोई भी क्लेंजर या कोई भी स्किन क्रीम लगाने से पहले आपके हाथ क्लीन होने बहुत ज़रूरी है। तो ये लिया जाएगा ओनली 1 ड्रॉप, इतना सा। 1 2 3 4 5 ये ऐसे आपको लगा चेहरे पे मसाज करना है। ये स्टेप ओनली 30 सेकेंड के लिए रहेगा। और आप कॉटन से इसको क्लीन कर सकते हैं। ये स्किन को डीप क्लींस करता है और पूरी जो स्किन में आपकी डर्ट है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाती है। उसके बाद आपको स्क्रब लेना है, बट इसके लिए चेहरे को थोड़ा सा गीला रखना है आपको। तो इसलिए मैं स्पॉन्ज से चेहरे को थोड़ा डैपिंग कर रही हूँ पानी से। अगेन स्क्रब भी हमें थोड़ा ही लेना है। ये थोड़ा सा बचा हुआ है, आप गले पे लगा सकते हैं। अगेन सर्कुलर मूवमेंट में। मैं आंखों के पास रिंग फिंगर का यूज कर रही हूँ और हल्के हाथ से कर रही हूँ। यहाँ पे एक स्पेशल टिप देना चाहूँगी मैं आपको कि कभी भी हम स्क्रब करते हैं तो हाथ नॉर्मली जेंटली घूमना चाहिए, ना कि ऐसे ऐसे स्किन होनी नहीं चाहिए। इसलिए हल्के हाथ से आपका चेहरा अगर सूखा लग रहा है तो आपको पानी थोड़ा सा लेना है। अब ये 2 मिनट हो गए हैं। आप कान पे भी थोड़ा सा ऐसे स्क्रबिंग कर सकते हैं। अब मैं स्क्रब क्लीन कर रही हूँ।
स्पंज भी आपका सॉफ्ट होना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो स्पंज अगर हार्श है तो स्किन रेडिश होने के चांसेस होते हैं। अब मैंने इसको क्लीन कर दिया है। अब मैं फेशियल क्रीम अप्लाई कर रही हूँ। ये भी एकदम थोड़ा लेना पड़ता है आपको। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, मैं लिटरली फील कर रही हूँ मिल्क, हनी और ये टर्मरिक, बहुत ही खुशबू बहुत आ रही है। आप मतलब आपके हिसाब से दे सकते हो, आपको 5 मिनट करना है, 10 मिनट्स करना है। और यहाँ पे कुछ प्रेशर पॉइंट्स होते हैं, आप आपके खुद के रिलैक्सेशन के लिए दे सकते हो। अब मैं यहाँ पे मसाज दे रही हूँ अपवर्ड्स, देन दिस साइड, एंड अगेन नॉर्मल फोरहेड पे चाहे तो आप थोड़ा सा प्रेशर दे के मसाज दे सकते हो, जिससे आप खुद रिलैक्स फील करोगे। अब आती हूँ मैं नोज़ के पास, जहाँ पे नॉर्मली आपको जेंटली मसाज देना है। या तो आप ऐसे हाथ से भी कर सकते हो, देखिए ऐसे। और देन आपकी जो आईब्रोज है यहाँ पे, आईब्रोज के यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा प्रेशर दे सकते हैं, जिससे आप रिलैक्स फील करेंगे। अब आंखों के यहाँ पे हल्के हाथ से रिंग फिंगर से सर्कुलर मूवमेंट में मसाज देना है। एंड देन यहाँ पे जो हमें फाइन लाइंस आते हैं ना, तो यहाँ पे एट शेप में सिर्फ हल्के हाथ से मसाज देना है। आंखों के एरिया में ज़रा भी प्रेशर नहीं देना है। थोड़ा सा आप पानी ले सकते हैं। अब ये फेशियल नॉर्मल स्टेप्स हो गए हैं, आपको चेहरा क्लीन करके मास्क लगाना है चेहरे पे। तो मैं अभी फ़िलहाल मेरा चेहरा क्लीन कर रही हूँ, और जिन्हें लगता है कि फेस क्रीम के ऊपर ही आपको मास्क लगाना है, आप लगा सकते हैं।
अपने चेहरे पर अगेन थोड़ा सा टैपिंग कर रही हूँ, गीला कर रही हूँ। आप ये ब्रश से भी इस्तेमाल कर सकते हैं या उंगलियों से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार आप अपने चेहरे को पूरी तरह से कवर कर रहे हैं। और आँखों की यहाँ पे अगर आपको कुकम्बर रखना है तो रख सकते हैं, या तो रोज़ वाटर इसमें कॉटन में लेके आप रख के 10 मिनट के लिए रिलैक्स हो सकते हैं। सो अभी हमारा ये फेशियल किट, ये 10 मिनट मास्क रखना है एंड देन आपको वॉश करना है। 10 मिनट हो गए हैं, अब मैं इसको क्लीन कर रही हूँ। अगर आपको लगता है आपका मास्क पूरी तरह से सूख गया है तो थोड़ा सा आप टैपिंग कर सकते हैं, और अगर स्किन ड्राई है तो उसको पूरा सूखने नहीं देना है। ऑयली है तो आप पूरा सूखने दे सकते हैं। अब मैंने क्लीन कर, आप देख सकते हो मेरे चेहरे पे जो ग्लो आया है एंड मैं खुद बहुत ही सॉफ्ट एंड फ्रेश फील कर रही हूँ। आप भी ऐसे फेशियल आपके घर पे कर सकते हैं हमारे ओरिफ्लेम का फेशियल किट लेके, जो ये मंथ में 40% ऑफ में है। हमारा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।